जो जात हक के लिए बेकरार आई थी, जो जात हक के लिए बेकरार आई थी, जो करबला में बसद इफ्तिखार आई थी, है नाज गुलशन ईमान को आज भी जिस पर खिजा के भेद में ऐसी बहार आई थी। बासिम सबिना शाद न दूल्हा देखा, सामा किसी शादी में न ऐसा देखा, कि दूल्हा तो हुआ कत्ल दुल्हन कैद हुई, ये ब्याह के दिन जुल्म मेरा देखा। था मुजुतर है पिसरी साद सितमगर पे, हम ये खबरदार खबर दी इतिहाकर, सरदार के सर कट गई फस पाव लश्कर, दरिया तलका पहुंचे लगते दिल शब्बर, तो शेर गजबनाक को टोका नहीं जाता, और सब कहते हैं बिजली को तो रोका नहीं जाता। तो घबरा के कहा उसने कि अदरक बुला ला, आया वो जफा का संभाले हुए बाला, बोला ये उमर हो गया लश्कर तब बाला, घोड़े को मगर तूने परे से न निकाला, कि जाओ अगर कोई शब्द रो जर्रा कुमारी, और नदी के आकर किसी सरदार कुमारी, तो हर साल तुझे मिलता है अस्पोदर इनाम सरदार के काम, के शुजाओं का ये काम शौरा तेरी शमशीर का है, रूम से ताशाम और दूल्हा तो मिटा दे तो तेरा होगा बड़ा नाम, के शौरा दमे तेरा इसकी लबे जू है, अगर यहाँ तक आया तो न फिर मैं हूँ न तू है, साला ये लश्कर है तेरे नाम पे मरहूम है, चार तरफ आज शुजात के तेरे धूम, रुस्तम से सिवा जंग के पन है तुझे मालूम, और तू जा तो हो बेसर पिसले सही है मजमून, के दामाद का बंदे शयावार वतन को, और देखा नहीं सर पीट एक शब की दुल्हन को, ऊंची बजवी हो के कहने लगा मबरू, लड़के से लड़ू मैं ये मेरी अकल से है, इस फौज की तू को कह हुकूमत पे मामूर, और ये नंद किसी तरह न होगा मुझे मंजूर, के मारा हजारों को मेरी धाव के सब में, और हो जाऊंगा बदनाम शुजान अरब में। बोला पिसरे साहब के इस तिफ को पहचान, ये शेर का फर्जंद है लड़का न इसे जान, रहता है लड़कपन से इन्हें जंग का अरमान, जा बाद है मर कर भी नहीं छोड़ दे मैदान, जब ते किचे इनकी तो सर तन से जुदा है, और ये हाशमियो मुत्तलबी खैर खुदा है, हाकिम से दमे जंग मिलाई नहीं जाती, फाकों में भी हाथों की सफाई नहीं जाती, और बिगड़े जो कोई बात बनाई नहीं जाती, और रुस्तम से भी दरबिन की उठाई नहीं जाती, के पादे जो सैनी है तो पादे हसनी है, और तलवार के मालिक है शुजावत के धनी है, सरकश कदम आगे बढ़ाने नहीं देते, इस पार को चिल्ले से मिलाने नहीं देते, लड़ने में सिपर चेहरे पे लाने नहीं देते, और भागे तो कहीं भाग के जाने नहीं देते, यूं आते हैं बुरों को जिस तरह से आहू पे झपट कर,
अदरक ने कहा रू के हकीकत है नमूदार, पर मैं तो न लड़की पे कभी खींचूंगा तलवार, कत्ल इसका है मंजूर तो मेरे हटे सर चार दूरा और मोई माहिर है मेरी तरह जंग के फन का और सरकार के ले आएंगे ये इब्ने हसन का। ये कह के बड़े बेटे से दालिम ने कहा जा हाँ तेर से इस्तीफ़ का सरकार के ले आ तू दूर में बेमिसल शुजात में यक्ता और ये सुन के जफा झूने लिया हाथ में भाला जोला किया घोड़े को परे से जो निकल के और भागे हुए बोला वो भागे हुए घोड़े वो चला मुंह में अजल के तो बजने लगे संजो दफना कार करना कड़का हुआ आए वो जमा ओ जिसे मरना देता है शुजाओं को मदा खून में भरना आता बाबर नाम रही आज वो करना क्या गैरत की है जाओ नाम बुजुर्गों के बड़े हैं क्या माश या शिम उमर माश है मजलूम खड़े हैं ने देखा सितमगार ने आते ही किया वार का सिंधु से रख के पुकारे के खबरदार फिर घोड़े को चमका के जो आया वो जफा कर बिजली सीधा से चली देव शरण बार ढूंढा कि ये काफी भी कि क्या हो गया नारी और एक बर्फ सी चमकी कि फना हो गया नारी तो तलवार रोके बिजली सी इधर से भी चली तेरे शरण बार रुके किस दालिम कभी यहाँ थी कभी वहाँ थी और ने देखो जो देखा तो न पूरी न सिना थी तो तलवार का जालिम ने किया वहाँ झपट कर खाली दिया उस बार को नौशा हट कर जो दूला ने जो हरबा किया घोड़े को झपट कर दस्ता ने साथ गिरे तेज से कट कर न तेर न पंजा न कलाई न दराई एक हाथ में हाथों की सफाई नजर आई। सर पर तेरा फूल हटा वो जो झिझक कर थे बाल बड़े खुल गए चेहरे पे लटक कर पंजे में लपेटा उसे कासिम ने लपक कर सर से हुआ ऊंचा चल दिया घोड़े पे चक्कर समझा तब कुछ चर ने कुछ और दिखाया दिन चश्मे से एकार में काला नजर आया सब को रुखे कासिम का उजाला नजर आया और ये चांद सब को रुखे कासिम का उजाला नजर आया और ये चांद नजर आया कुहाला नजर आया कहराम ते कुवत पे मलक इब्ने हसन की और इस दौर से पटका के जमीन हिल गई रंग की। एक भाई के मरते ही बड़ा दूसरा भाई उसने भी लड़ाई में बड़ी जान लड़ाई मौलत ना मगर हाथ से नौशाह के पाई आया वो इधर से के उधर से चलाई ढूंढा कि कासिम भी कि क्या हो गया नारी और एक बर्फ सी चमकी कि फना हो गया नारी तो फर्जंद स्वयं फौज से निकला सिफते देर था भाइयों के गम में जहाँ आंखों में अंधेर दूधा से रही रद्द बदलने दिखता देर था गर्च जबरदस्त कासिम देर करते थे जो वार उसका बचा कर रह जाता था गुस्से से होंठों को चबा कर तो गुस्से में तो लब पर उधर बेअदबाना सुखन आया सुनते इधर गैर में इब्ने हसन आया उस वक्त कोई तो नदालिम को बनाया बाला इतहन ने दैतन ना शिकनाया चाहे सफर तंग की सरा से निकल आई और ने दे में दबा चित के कफा से निकल आई तो ने दे को दबाया तो फरस से उबराया सीधा जो हुआ हाथ तो बाला सराया मछली सफरेरे में तड़पता नजर आया और कासिम ने कहा नखल वगा में समर आया तलवार की सरदार पे खींचा तो अल्लाह के दुआलम ने उसे दार पे खींचा तो चौथे की तरफ देख के कासिम ये पुकारी तू आके सदा सा तो जहन्नम को सिधारी तलवार अलम करके चला कैस के मारे और थे ढंग इधर दर्बे के दुल्ला के सारे फुर्सत भी न हद की मिली दुश्मन दी को और एक जर्ब में दो करके या चार नहीं को तो चारों पे सरद रख दो नजर आए जो बेदम एक और बांधा कमरे नैस को
زنجیروں سے محکم کہ بیٹے جو نمبر آئے شجاعوں نے عرب سے وہ آنکھیں مٹو کم سے خون جوش غضب سے آیا اس کمگار سجائے اصلحتن پر شانے نہ کما رخ پہ جلم پر پہ مغفر ترکش بھی دہن کھولے ہوئے صورت اردر بر میں تو زرے اور کمرے نیس خنجر کف قیس منہ میں سخنے سب دو زبان پر ایک ہاتھ تو شمشیر پہ اور ایک نام پر تو چنگار کے رنگ میں صفت دیو پکارا کہ شخص نے بیٹوں کو ملے جان سے مارا قاسم نے ندا دی کہ یہ ہے کام ہمارا الفت ہے تو بیٹوں کی تو ہو مارکارا کہ ان بازوں میں زور ہے خالق کے ولی کا تو حضرت شامی ہم پوتا ولی کا شبیر نے حضرت کو جو آتے ہوئے دیکھا ارے بس بیٹھ گئے تھام کے ہاتھوں سے کلیجہ فرمایا بڑا خیر ہوا کروں کیا ارے وہ دیو یہ کمزور وہ سیراب یہ پیاسا ارے گرتا ہے فلک گو کے پالے پہ ہمارے پاپے پڑے گے اسموں والے پہ ہمارے تو یار میرے قاسم کو اضافت سے بچا لے ارے بے قصور کو شفا کر ضربت سے بچا لے ارے کبڑا کو ڈنڈا پہ گی مصیبت سے بچا لے اور بچا جو تو اپنی عنایت سے بچا لے کہ امت پہ فدا کر چکا اولاد بہن کی اور یہ لال میرے پاس امانت ہے حسن کی تو یہ کہ جو بے تاب ہوئے شاہِ بشبان ارے مر پڑو گیا لو باوے حسن ہوتا ہے بامال ارے زیرہ کی بہو بیگیوں نے خور دیئے بال اور ماں خاک پہ یہ گے گری ہائے میرے لال ارے پیٹی جو دلن سکو تو گھبرا سکینہ اور رو دی ہوئی خیمے سے نکل لائی سکینہ صبح 8:30 بجے